पिछले 18 महीनों में गुड़गांव का एक सेक्टर इन्वेस्टर्स को 40 to 50% तक ग्रोथ दे चुका है। और सबसे सरप्राइजिंग बात ये है कि ये अभी तक अंडररेटेड है। इट इज लोकेटेड इन सेक्टर 79 इन सदर्न गुड़गांव, NH 48 से सिर्फ 5 मिनट की दूरी पर एंड सराउंडेड बाय अरावलीज। जी हाँ, I am talking about M3M Golf Hills, a 52 acres golf themed luxury project with 100+ world class amenities। तो लग्जरी भी और अप्रिसिएशन भी।